दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है, यानी कि आपके मोबाइल से आवाज़ आना बंद हो जाता है या फिर आवाज़ आ रहा है लेकिन बहुत स्लो आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, तो कैसे दोस्तों अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं हम? इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रही हूँ। अब आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ 2 मिनट के अंदर दोस्तों मैं आपको मोबाइल के साउंड नहीं आ रहा है या फिर बहुत स्लो साउंड आ रहा है, सुनाई दे रहा है या फिर आवाज़ ही नहीं आ रही, तो इसे ठीक कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल के कुछ ऐसे सेटिंग्स बताऊँगी, जो आपके फ़ोन से साउंड इश्यू जो हो रहा है, उसको बिल्कुल फिक्स कर देगा, बिल्कुल ठीक कर देगा हमेशा के लिए, ठीक है? इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा स्टेप बाय स्टेप। मैं आपको कुछ स्टेप में बताऊँगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ कैसे इसको अपने मोबाइल की जो साउंड उसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। इसमें मैं आपको कुछ स्टेप बताऊँगी, ठीक है? सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, क्योंकि हमको जो भी अपने फ़ोन के अंदर कुछ भी सेटिंग करना है, वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग डिस्प्ले से रिलेटेड कुछ हो, साउंड हो, कुछ भी हमको अपनी सेटिंग से ही करना है। हमको यहाँ से ओपन कर लेना है। हमको नीचे स्क्रॉल करना है। अब देखिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन का। हमको यहाँ पे क्लिक कर देना है। बहुत सारे लोगों के फ़ोन में मतलब साउंड स्लो आता है या कभी-कभी साउंड आया ही नहीं, तो हमको यहाँ से देखिए ऊपर 3 ऑप्शन दिख रहे हैं, रिंग मोड, वाइब्रेशन मोड और साइलेंट मोड। तो हमको इनको चेक कर लेना है कि हमको इसको साइलेंट मोड पे नहीं रखना है और वाइब्रेशन मोड पे भी नहीं रखना है। हमको देख लेना है इसको चेक, इनको हमेशा रिंग मोड पे रखना है, ठीक है? तो रिंग मोड पे होगा तो हमें प्रॉपर आवाज़ सुनाई देगी। इसको रिंग मोड पे कर लेना। अब हमको यहाँ से बैक आ जाना है। पहली स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरे स्टेप में हमको क्या करना होगा, हमको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में जाके डू नॉट डिस्टर्ब सर्च करना है। डू नॉट डिस्टर्ब, देखिए ऑप्शन आ रहा है डू नॉट डिस्टर्ब, यहाँ से हम इसको क्लिक कर लेंगे। देखिए बहुत बहुत कई बार ऐसा होता है कि फ़ोन हम लोग के घर में बच्चे लिए होते हैं, वो इसको ऑन कर देते हैं यहाँ से, जिससे हमारे फ़ोन की जो वॉल्यूम होती है या रिंगिंग की होती है या हम कॉल पे बात करते हैं, वो बिल्कुल म्यूट हो जाती है, आती ही नहीं है। बच्चे मतलब ऑन कर देते हैं इसको। हमको यहाँ से इसको ऑन नहीं करना है, इसको हमेशा इसको ऑफ कर लेना है, ठीक है? अब हमारी दूसरी सेटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। हमको यहाँ से बैक आ जाना है। अब तीसरे स्टेप में हमको क्या करना है, उसको बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी-सी रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर देना, ताकि जिसके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रही है तो हमारी वीडियो को देख के आराम से अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। ठीक है दोस्तों? अब देखिए हमको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल, हमको साउंड एंड वाइब्रेशन में फिर से आना है, ठीक है? अब देखिए हमको नीचे स्क्रॉल करना है। अब हमको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स। आपके फ़ोन में थोड़ा ऊपर नीचे ये ऑप्शन हो सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होगी। तो आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स पे क्लिक कर देना है। देखिए आपको यहाँ पे 4 ऑप्शन दिख रहे हैं, ऑडियो, सुपर रिज़ॉल्यूशन। तो आपको ये पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इससे आपकी आवाज़ जो है बिल्कुल प्रॉपर और बिल्कुल अच्छी आएगी, जिससे आपको सुनने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको हम यहाँ से ऑन कर लेंगे। ये जब हम अपने कॉल पे बात कर रहे हैं, जो एक्स्ट्रा वॉइस आया करती है, जैसे किसी से फ़ोन पे बात कर रहे हैं, एक्स्ट्रा वॉइस आया करती है इधर, वो इससे इसको ऑन करने से वो वॉइस भी आपकी कैंसिल हो जाएगी। आपको जो मतलब सामने वाला बोल रहा है आपको प्रॉपर वही सुनाई देगा। इसको यहाँ से ऑन कर लेंगे हम, फिर हम बैक आ जाएँगे। अब देखिए हमको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे आ जाना है लिसनिंग एक्सपीरियंस कस्टमाइज़ेशन, इस पे क्लिक कर देना है। अब देखिए इसमें भी आपको 4 ऑप्शन दिख रहे हैं, तो हमको सेकंड वाले ऑप्शन पे ईयर कस्टमाइज़ेशन पे क्लिक कर देना है, ठीक है? ये तब कंडीशन में हमको ऑन करना जैसे हमारा जैसे हम कोई किसी अपने घर में बड़े को देते हैं फ़ोन, इसको हम तब ऑन करेंगे जब हमारे फ़ोन की जो वो साउंड मतलब स्पीकर की आवाज़ है वो बिल्कुल ना के बराबर आएगी, कि हम अपना फुल भी कर दे रहे हैं साइड बटन से फिर भी वो ना के बराबर ही आ रही है। तो इसको हम यहाँ से ऑन कर देंगे और इसको सेकंड नंबर पे 30 से 60 इयर्स ओल्ड है, इस पे हम क्लिक कर देंगे, या उससे ज़्यादा अबव 60 इयर्स ओल्ड, इस पे हम क्लिक कर देंगे। ठीक है? हमको यहाँ से कर जब आपके फ़ोन में जो आवाज़ है बिल्कुल ना के बराबर आ रही हो, ठीक है? तो यहाँ से कर दें, बैक आ जाएँगे। ठीक है, अब हमको सबसे लास्ट और सबसे फाइनल स्टेप में क्या करना है, जिससे आपके स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल ही क्लियर और बहुत ही तेज़ हो जाएगी, जिससे आपको सुनने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको यहाँ से हम बैक आ जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए आपको तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन दिख रहा है सुपर ऑडियो का, इस पे क्लिक करेंगे। इसमें हमको स्मार्ट वाले पे ही क्लिक रखना है। इसमें किसी और पे हमको क्लिक नहीं करना है। सबसे पहला ऑप्शन स्मार्ट है, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
ठीक है? इससे आपके फ़ोन की जो स्पीकर की आवाज़ है बिल्कुल क्लियर आएगी। ठीक है? इन चारों की स्टेप को जब आप अपने फ़ोन में कंप्लीट कर लेंगे तो आपका फ़ोन के जो साउंड है, आवाज़ वो बिल्कुल क्लियर और बिल्कुल सटीक हो जाएगी, जिससे आपको सुनने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। थैंक यू सो मच।